हाय दोस्तों, T4 चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ वोडाफोन हॉटस्पॉट की। तो चलिए फटाफट इसके अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और देख लेते हैं कि इस बॉक्स के कंटेंट में हमें क्या क्या चीज़ें मिलता है और इसको हम कैसे यूज़ करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये 4G हॉटस्पॉट है, जो कि इससे आप लैपटॉप, टीवी, स्मार्ट टीवी और एलईडी टीवी सारे आप इससे चला सकते हैं और आप इससे कंप्यूटर भी चला सकते हैं और अपने मोबाइल फ़ोन से भी इसको कनेक्ट करके चला सकते हैं। बस इसमें आपको एक सिम डालना है और इसकी खासियत ये है कि आप कोई भी सिम इसमें डाल करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो वोडाफोन है, चाहे एयरटेल हो या फिर और भी कोई भी कंपनी। तो आप इसमें सारे सिम आप यूज़ कर सकते हैं बड़ी ही आसान तरीके से। इसलिए मैं ये इसको लिया हूँ और मुझे ये कितने पड़ा है सारी वीडियो की जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और साथ ही घंटी के बटन दबाइए, जिससे कि आपको आने वाली सारी नई वीडियो की जानकारी मिल सके। तो ये रहा बॉक्स में 2 पैकेट। तो चलिए फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। 2 पैकेट के साथ आता है। ये हमारा हॉटस्पॉट है। तो चलिए इसको रख लेते हैं साइड में और देख लेते हैं कि ये जो बॉक्स का कंटेंट जो बड़ा वाला है इसमें हमें क्या मिलता है। तो चलिए फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अंदर की तरफ कुछ लगता है, यहाँ पे यूज़र मैनुअल है। तो यहाँ पे देखिए वोडाफोन की तरफ से आपको दिया गया है यूज़र मैनुअल। और दोस्तों एक बात बोल देना चाहता हूँ, ये जो हॉटस्पॉट मैंने परचेज़ किया है इसमें आप कोई भी सिम डाल करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये जियो वाईफाई जैसा नहीं है या फिर एयरटेल वाईफाई जैसा नहीं है, जो कि आप सिर्फ एयरटेल या फिर जियो का सिम ही आप यूज़ कर सकते हैं। और ये थोड़ा आपको कॉस्टली पड़ जाएगा, लेकिन आप इसमें सारे सिम आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए ये रहा कुछ यूज़र मैनुअल। तो इसको रखते हैं साइड में और ये यहाँ पे ये और यूज़र मैनुअल है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं ये कैसे इसको यूज़ करना है। यहाँ पे वारंटी कार्ड है। तो चलिए इसको फटाफट साइड में रख लेते हैं और बॉक्स के अंदर देख लेते हैं। यहाँ पे आपको एक मिलता है यूएसबी केबल, जो कि आप इससे चार्ज कर सकते हैं और इसको कंप्यूटर में या लैपटॉप में लगा करके आप इसके थ्रू नेट भी आप इसमें से चला सकते हैं। तो चलिए इसको रख लेते हैं साइड में। अब देखते हैं बॉक्स में और क्या कंटेंट है। तो यहाँ पे आपको एक बैटरी मिल जाता है और मुझे एक बात इसकी अच्छी लगी कि यहाँ पे आपको 1800 mAh की बैटरी मिल जाती है, जो कि TCL की तरफ से, जो कि अच्छा ब्रांड है। और यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं 1800 mAh की आपको बैटरी यहाँ पे मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो चलिए बैटरी तो काफ़ी अच्छा है और ये अच्छा बैकअप हमें देने वाला है जब भी आप कंप्यूटर या लैपटॉप यूज़ करेंगे तो। और मोबाइल भी आप इससे कनेक्ट करके और स्मार्ट टीवी भी कनेक्ट करके आप इससे चला सकते हैं। तो चलिए अब आप आते हैं अपने हॉटस्पॉट की तरफ और देख लेते हैं कि हमारा हॉटस्पॉट कैसा है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं ये हॉटस्पॉट हमारा ये काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी खूबसूरत है, जो कि इसको इधर से भी आप इसको ओपन कर सकते हैं और यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इसको सामने से भी आप निकाल सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से भी आप इसको बाहर खींच सकते हैं। ये देखिए तो यहाँ पे ये हमारा हॉटस्पॉट बाहर निकल चुका है। और चलिए अब हम इसको देख लेते हैं कि इसमें बैटरी लगा करके किस तरह इसको ऑन किया जाता है। तो सबसे पहले आपको जैसा कि आप इसके डिज़ाइन देख सकते हैं इसमें काफ़ी अच्छा बनाया हुआ है और यहाँ पे आपको एक ऑन बटन दिया हुआ है, स्विच ऑन और स्विच ऑफ बटन। और यहाँ पे आप ये वाला जो बटन है नीचे की तरफ, यहाँ पे आप सिग्नल देख सकते हैं कि आपका वाईफाई में सिग्नल है या नहीं है। ओके, तो चलिए फटाफट इसको ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं नेटवर्क का और या वाईफाई का और यहाँ पे मैसेज का और यहाँ पे बैटरी इंडिकेटर 3-4 किस्म का आपको दिया हुआ रहता है। तो चलिए फटाफट इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद इसमें आपको 2 स्लॉट मिल जाते हैं। यहाँ पे सबसे फर्स्ट में आप यहाँ पे आप अपना सिम डाल सकते हैं। इस तरीके से इसका लॉक ओपन करना है, इस तरीके से बैक खींचिए, ये ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे इस तरीके से लगाने के बाद और इसको लॉक कर दीजिए। लॉक करने के बाद इसको लॉक कर दीजिए और यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मेमोरी कार्ड के लिए ऑप्शन मिल जाता है, बाकी आपको हॉटस्पॉट में ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो ये भी इसके काफ़ी अच्छी फ़ायदे हैं, काफ़ी अच्छी खासियत है। तो चलिए यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं वाईफाई का की है, यहाँ पे वाईफाई का आपका पासवर्ड यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा। तो यहाँ पे वाईफाई का पासवर्ड पहले नोट कर लें बैटरी लगाने के पहले या फिर बैटरी लगाने के बाद। अभी आप इसको ऊपर से आप देख सकते हैं क्योंकि ऊपर वाले कवर में भी ये इसका पासवर्ड लिखा हुआ है। तो चलिए फटाफट हम बैटरी को लगा लेते हैं। लगाने के बाद इसको बंद कर देते हैं और फिर यहाँ पर चलिए इसको पावर ऑन कर लेते हैं। यहाँ पे दबाने के बाद ये देखिए ये वाला बटन आपको दबा करके थोड़ा सा रखना है, जिस तरीके से आप पहले मोबाइल स्विच ऑन किया करते थे उसी तरीके से आपको थोड़ा सा दबा करके इसको रखना है और ये आपका ऑन हो जाएगा खुद ब खुद। ये देखिए यहाँ पे बैटरी और नेटवर्क और वाईफाई और यहाँ पे आपका मैसेज और यहाँ पे बैटरी का इंडिकेटर शो हो रहा है। तो यहाँ पे इस तरीके से दोस्तों वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने के बाद घंटे के बटन जरूर दबाइएगा।